पंजाबी देख रहे तमाम दर्शकों का मैं सुमन जेटली स्वागत कर दिया। करनाल दे विच किसानां ने पक्का मोर्चा लगा लिया। तस्वीरां दिखावांगे तुहानूं करनाल दीआं, कल दिन दीआं तस्वीरां तुहानूं दिखाईआं सी किस तरह हरियाणा प्रशासन वल्लों हरियाणा दे विच ना सिर्फ धारा 144 लगाई गई बल्कि इंटरनेट सेवावां बंद कर दित्तीआं गईआं 24 घंटिआं दे लई, इत्थों तक कि SMS सेवा भी बंद कर दित्ती गई ते नाल ही किसानां दा राह रोकण दे लई किन्ने बैरीकेड्स टिप्पर या जिहड़ी पुलिस फोर्स या आर्मी दे जवानां नूं तैनात ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਵਧਣ ਦੇ ਲਈ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਹਰ ਮੁਮਕਿਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਹਰ ਪੜਾਅ ਪਾਰ ਕਰਕੇ ਅਨੇਕਾਂ ਰੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਕੇ DC ਦਫ਼ਤਰ ਤੱਕ ਸਕੱਤਰੇਤ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਲਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਮੰਗਾਂ ਕੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਅਫਸਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਜਿਸ SDM ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਵਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸਨ, ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਸੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, SDM ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨੋਂ ਕੋ ਆਗੇ ਮਤ ਬੜਨੇ ਦੋ, ਹੱਥੋਂ ਪੇ ਵਾਰ ਕਰੋ, ਸਿਰ ਪੇ ਵਾਰ ਕਰੋ, ਸਿਰ ਫੋਟ ਹੋਤਾ। ਇਸ ਬਿਆਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇੱਕ SHO ਵੱਲੋਂ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਸਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸ਼ਹੀਦ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਲਈ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਮੁਜ਼ੱਫਰਨਗਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਪੰਚਾਇਤ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਮਾਂ ਪੰਚਾਇਤ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ। ਕੱਲ ਵਾਟਰ ਕੈਨਨ ਤੱਕ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੇ ਲਈ, ਪਰ ਕੱਲ ਪੱਕੇ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਰਾਤ ਬਿਤਾਈ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਟਵਿੱਟਰ ਹੈਂਡਲ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾਲ ਤੋਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਉੱਠਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕਿ ਕੱਲ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੀਟਿੰਗ ਵੀ ਬੁਲਾਈ ਸੀ, 11 ਮੈਂਬਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਇੱਕ ਬਣਾਈ ਗਈ, ਵਫਦ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੁਝ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਸੰਬੰਧਿਤ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੋਰਚਾ ਚੱਕ ਦਿਓ, ਪਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨੋ, ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਕੱਢੋ। ਜੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਗਈ ਮੰਗ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ। ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜੇਵਾਲ, ਰਕੇਸ਼ ਚਕੈਤ, ਗੁਰਨਾਮ ਚੜੂਨੀ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਯੋਗੇਂਦਰ ਯਾਦਵ ਵੀ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹੇ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਇੱਥੇ ਲਾਉਣਾ ਜਦ ਤੱਕ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਬਿਤਾਈ ਹੈ। ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਦੇਰ ਰਾਤ ਬੈਠ ਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਹੈਂਡਲ ਅਕਾਊਂਟਸ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਕੱਪੜੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਾਨ ਹੈ ਉਹ ਮੰਗਵਾ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੋਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਉੱਠਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਤਾਂ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਪਾਈਆਂ ਰਕੇਸ਼ ਚਕੈਤ ਨੇ, ਗੁਰਨਾਮ ਚੜੂਨੀ ਨੇ, ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਕਰਨਾਲ ਦੀਆਂ, ਮੌਜੂਦਾ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਪਰ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ 9 ਤੇ 10 ਤਰੀਕ ਦੀ ਪੰਚਾਇਤ ਦਾ, 15 ਤਰੀਕ ਜੋਧਪੁਰ ਦੇ ਇਕੱਠ ਦਾ, 27 ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਿਸਾਨ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਪਰ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗੇਗਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ। ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਮਹਾਂ ਪੰਚਾਇਤ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਮੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਪੱਕੇ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸੁਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਰਨਾਲ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇੱਕ ਬੜਾ ਹਜੂਮ ਉਮੜਤਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਇਸ ਸਰਕਾਰੋਂ ਸੇ ਨਹੀਂ ਹਟੇਗਾ ਜਬ ਤੱਕ ਇਹ 3 ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸੀ ਨਹੀਂ ਲੇਂਗੇ। MSP पे गारंटी कानून, अगर करनाल की जमीन पाए तो यहाँ जो लोगों की हत्याएं करी, लोगों का चोट मारी, यहाँ का प्रशासन जब तक नहीं मानेगा, ये किसान यहाँ पर आ गया अपनी सलाम मशवरा करेंगे सब लोग। करनाल में लाठियां चलाई गई, किसान की मौत तक हो गई, आगे यहाँ पे आ गया जवाब लिया जाएगा जी। हाँ, इसीलिए तो आ रहे हैं यहाँ पे, सेक्रेटेरिएट की तरफ कूच किया जाएगा क्योंकि नाके लगा दिया, आज फिर वही तस्वीर देखने को मिल, देखेंगे कहाँ है सेक्रेटेरिएट, यंग के लोग ही बताएंगे ना क्या प्रोग्राम है इनका। गल ये है कि भी सारे गलबात कर रहे हैं तो एक डिस्टरबेंस ही होती है, थकावट वाली कोई गल। सर क्या कहेंगे जो कॉल दी गई थी आपके हरियाणा के करनाल के किसानों की तरफ? हमने घेराव की कॉल दी थी, घेराव हो गया जी। अगर और कॉल दे देते तो और भी हो जाता जी। और अब हरियाणा की सरकार, इसको आदत है, ये 100 जुत्ते भी खाते हैं, 100 गठे भी खाते हैं, जब तक ये मानेंगे नहीं तब तक अब उठेंगे नहीं। आगे की रणनीति क्या रहेगी आपकी, अब क्या क्या रणनीति? अब घेराव की थी, घेराव कर लिया, अब और क्या करें।
तो अधिकारियों से बातचीत हुई और अधिकारियों ने आज तीन दफा बुलाया अंदर मीटिंग, कोई बात नहीं तीन दफा बुलाया तो फिर उसी का रिजल्ट तो है, तभी मान जाते अच्छा था। अब क्या हुआ, अब यहाँ आ गए ना, अब यहाँ आने के बाद मानेंगे, लेकिन अच्छा था पहले ही बात मान जाते तो। ये राजाट है, राजाट आप दुर्योधन का देखिए, राजाट आप रावण का देखिए, दुर्योधन से पांच गांव मांगे थे, पांच गांव नहीं दिए, फिर सारा राज्य दिया ना और परिवार भी मरवाया, वही इनके साथ है। अब हम तीन कानून वापसी की बात कर रहे हैं, एमएसपी गारंटी की बात कर रहे हैं, हमने क्या देश मांग लिया जी, क्या मांग लिया हमने बताओ, हम तो जिंदा रहने की बात कर रहे हैं, अमीर बनने की बात नहीं कर रहे, लूटने की किसी को बात नहीं कर रहे, और वो भी हमें नहीं दे रहे। अब इनके साथ ये सरकार भी गुवाएंगे, ये सरकार भी गुवाएंगे, ये परिवार भी गुवाएंगे, इनकी सरकार भी जाएगी और इससे दस गुने मनवा के हटेंगे ये। नहीं टेंट लगा के बैठेंगे फिर प्रचार मोर्चा नहीं लगेगा। देखिए टेंट भी लगाएंगे और नहीं टेंट लगेगा, खुद आसमान के नीचे बैठे हमें तो आदत है, लेकिन जब तक मानेंगे नहीं तब तक उठेंगे नहीं। लंगर यहीं पे चलना शुरू हो गया, लंगर भी चलेगा, ऊपर वाला सब देता है, जहाँ जहाँ लिखा देता है, पत्थर के अंदर जो कीड़ा है ना उसको भी देता है ऊपर वाला, हमें भी देगा, बैठे हैं जरूर देगा, यहीं पे पहुँचाएगा, यहीं पे पहुँचाएगा। वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया गया और कुछ लोगों को डिटेन भी किया गया, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया, कोई बात नहीं, छोटा मोटा तो होता रहता है, इससे क्या फर्क पड़ता है। ये नहीं लगता, देखिए हम अपने सिर पक्के करके आए थे, हमें हमने इनको बोला था कि जो आप कोरोना की दूसरी डोज देनी है ना, एक डोज तो 28 तारीख को दी थी, अगर आप दूसरी डोज देना चाहते हो, अगर आप दोबारा सिर फोड़ना चाहते हो, हमारे सिर तैयार है। हम घर से कह के आए थे, इनको बोल के आए थे, भैया हमारे सिर तैयार है, आप फोड़ना चाहते हो तो फोड़ लो, हम हाथ नहीं उठाएंगे। वाटर कैनन की तो कोई बात ही नहीं, वो कहीं ना कहीं कामयाब होती नजर आगे आगे की क्या रणनीति रहेगी। अच्छा अच्छा अच्छा, देखिए जो काल दी थी संयुक्त मोर्चा का उसे वो यही थी कि अगर उन्होंने उसके खिलाफ कार्रवाई ना की, उसके ऊपर मामला पर्चा दर्ज ना किया, लेकिन सबसे पहले तो हम मिनी सक्रिय करें। मांगेराम मलिक, तो आज बैठक भी हुई, बैठक में भी उन्होंने टाल टोल की नीति रखी, तो उसके बाद मजबूर हमें यहाँ पे आना पड़ा, लेकिन आपने ये देखा कैसे बिल्कुल नॉन वायलेंस रहते हुए किसानों ने यहाँ पर आकर विद्रोह किया, एक पत्ता तक नहीं छोड़ा। ये हरियाणा के लोगों को मैं धन्यवाद देता हूँ, उसको बहुत एहतियात का इस्तेमाल करते हुए आंदोलन को आगे तोड़ा। आगे की रणनीति क्या रहेगी, जब तक उस अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती, हमारे शहीद को बनता मुआवजा नहीं मिलता, उसके बेटे को नौकरी नहीं देती, और जो हमारे जख्मी हुए भाई हैं उनका बनता मुआवजा जो हमें हम लोगों ने मांग की है वो नहीं देते, तब तक ये मतलब गिराओ यूं ही चलता रहता है। कैनन का इस्तेमाल किया गया, जगह जगह तोड़ेंगे होता है, आंदोलनकारी वाटर कैनन से क्या डरेंगे, ये लोग लाठी खा चुके हैं, जिस दिन लोगों ने लाठी खाई है सरकार लाठी चार्ज करती थी, ये फिर आकर वहाँ पर बैठ जाते थे, सरकार फिर लाठी चार्ज करती थी, ये फिर आकर बैठ जाती थी, पांच बार लाठी चार्ज हुआ उसमें, पांच बार ही लोगों ने वहाँ पर दोबारा आकर घेराव किया। इसका मतलब क्या है कि लोगों को ये लाठी चार्ज, ये वाटर कैनन, ये अथ्रू गैस, ये गोलियाँ अब ये नहीं रोक पाएंगे। हमारी लड़ाई हमारी होंद की है, जिस किसी की होंद मिटने का डर होता ना वो फिर आंदोलन से पीछे नहीं है, उसी तरीके से हमारा आंदोलन जारी रहेगा। इस तरह आज किसान महापंचायत हुई, उसके बाद यहाँ धरना दिया गया है, क्या कहना चाहेंगे किसान महापंचायत के बाद यहाँ जिला सचिवालय के बाहर धरना? किसानों ने अपना टारगेट अचीव कर लिया, यहाँ तक पहुँचने का सरकार की रुकावटों के बावजूद किसान यहाँ पहुँचे हैं, उनके हौसले को मैं दाद देता हूं, और अभी ये चालू रहेगा धरना जब तक सरकार उस एसडीएम के खिलाफ एफआईआर नहीं करती, और जो शहीद हुआ है किसान उसके बच्चे को नौकरी और उसको कंपनसेशन, जो जख्मी हुए उनके लिए कंपनसेशन ये नहीं देते, तब तक ये ठीक है चलता है।